देखो भाई अभी यहाँ पर क्या चालू है, राष्ट्रगीत चालू है, ट्रेनिंग चालू है। देखो तो 10 बजने का टाइम है, 10 से आगे हो गए 11 बजने का टाइम आ गया। और स्कूल देखो इतनी बढ़िया है, रास्ते में मिली मेरे को। और इधर भी देखो ये क्या है, ये भी स्कूल ही होगी शायद। और पेड़ तो बढ़िया लगा है यहाँ पर।